आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे सर्कुलेटरी सिस्टम, द सिस्टम इन द बॉडी विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ट्रांसपोर्ट ऑफ वेरियस सब्सटेंस. ठीक है, मेन एम्फेसिस होगा फ्लो ऑफ ब्लड इन हार्ट. अगेन आई एम रिपीटिंग, सर्कुलेटरी सिस्टम रिस्पॉन्सिबल फॉर ट्रांसपोर्ट ऑफ वेरियस सब्सटेंस. नाउ वेरियस सब्सटेंस मीन्स ब्लड इज द मेन कॉम्पोनेंट विच इज ट्रांसपोर्टेड फ्रॉम वन पार्ट ऑफ द बॉडी टू द अनदर विद द हेल्प ऑफ दिस सर्कुलेटरी सिस्टम. So in this video, we are going to discuss about various components of circulatory system. Now, circulatory system consists of three main parts. First one is the heart, which is the pumping organ of the system. Second part is the arteries and vein. These are the blood vessels. And the third one is blood and lymph, which is a circulatory medium. So these are the three main parts of circulatory system: heart, arteries and vein, blood and lymph. We are going to discuss each and every section step wise. So first part is the heart, which is the pumping organ. और अगर हम डायग्राम की बात करें तो आज तक आप इस तरह का डायग्राम बनाते आए हैं जो कि साइंस लैंग्वेज में गलत है. एक्चुअल डायग्राम इज दिस. वीडियो का लिंक ऊपर शेयर हो रहा है, आपको पहले इस डायग्राम की प्रैक्टिस करनी है. मैक्सिमम टाइम एग्जाम में डायग्राम भी पूछा जाता है. ठीक है, तो आप वीडियो देखेंगे और अच्छे से डायग्राम की प्रैक्टिस करेंगे. अब आगे हम यहाँ पे इसका मैकेनिज्म डिस्कस करेंगे, हाउ हार्ट कलेक्ट एंड डिस्ट्रीब्यूट द ब्लड. सो फर्स्ट पॉइंट, इट इज जस्ट अ पंपिंग ऑर्गन विद जस्ट पंप द ब्लड एंड कलेक्ट एंड डिस्ट्रीब्यूट द ब्लड. And it is just a muscular organ and its size, यहाँ आपको size बहुत बड़ा लग रहा है, but it is just of your fist. जितनी आपकी एक fist size होता है, इतना ही heart का size होता है. Heart perform करता है function अपना तीन step में. First, it collects the impure blood. Impure blood वो पूरी body से collect करेगा. Then it pass that impure blood into lungs. Lungs अपना purification करते हैं blood को. And then again purify blood को वो, और we can say oxygenated blood को, वो pure blood को heart में again भेजते हैं. तो यहाँ पे दो बार heart में blood आया, एक बार तो impure deoxygenated जिसमें oxygen present नहीं है, lungs में oxygen में present हो गई. Then that blood is passed into again into heart and pure blood then again passes into whole body. अब हम ये पूरा mechanism discuss करेंगे कैसे blood pass होता है. सो फर्स्ट पॉइंट है कलेक्शन ऑफ ब्लड, दैट इज इम्प्योर ब्लड फ्रॉम डिफरेंट पार्ट्स ऑफ बॉडी. अब हार्ट जो है आपका चेस्ट साइड पे प्रेजेंट है, तो अपर बॉडी भी है एंड लोअर बॉडी भी है. सो इम्प्योर ब्लड दोनों ही सेक्शन से कलेक्ट होता है. फ्रॉम लोअर बॉडी इट इज बाय अ वेने कैवा ऑफ लोअर बॉडी नोन एज इन्फीरियर वेने कैवा. कई बुक्स में इन्फीरियर वर्ड लिखा होता है, मीनिंग द वेने कैवा विच इज कलेक्टिंग ब्लड फ्रॉम द लोअर पार्ट ऑफ द बॉडी. देन अनदर ट्यूब विच कलेक्ट the blood from impure blood from upper body, that is superior vena cava, meaning impure blood or we can say deoxygenated. यहाँ मैंने blue marker इसीलिए use किया है कि ये impure blood है जिसमें oxygen present नहीं है, carbon dioxide present है. impure blood lower body से और upper body से ये दोनों tubules collect करके उसको pass करती हैं right auricle में. So this is the first step, that impure blood is collected by superior and inferior vena cava from the whole part and it is collected in right atrium. जितना भी impure blood है वो सारा collect होके right atrium में आ जाएगा. एक important point है, जब आप diagram बनाते हैं तो this is a left side, आपकी left side है but copy की ये right side है, तो right auricle is present on the right side of the copy. Not your right side. ये maximum बच्चे गलती कर देते हैं कि इसको right auricle लिख देते हैं जबकि ये left side है. ठीक है, so this one is right side. इसे हम right atrium भी बोलते हैं, right auricle भी बोलते हैं, which collect all the impure blood from the lower upper body as well as from the lower body. अब second step है, from right auricle or atrium blood reaches into the right ventricle. ठीक है, blood right auricle से right ventricle में flow कर रहा है, atrium से ventricle में. अब यहाँ पे valve present है. अब इन valve का major role क्या है,
इट प्रिवेंट द बैकवर्ड फ्लो ऑफ द ब्लड, ठीक है, मतलब वेंट्रिकल से ऑरिकल में ब्लड ना जाए, तो ये वॉल्व जो होती हैं ये उस बैकवर्ड फ्लो को प्रिवेंट करती हैं. दिस इज द मेजर रोल ऑफ दीज वॉल्व्स. सो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ट्राइकस्पिड वॉल्व प्रिवेंट द बैकवर्ड फ्लो ऑफ ब्लड. दिस वॉल्व दैट इज ट्राइकस्पिड वॉल्व प्रिवेंट द बैकवर्ड, तो यूनिडायरेक्शनल हुआ, राइट एट्रियम से ब्लड पहुंचेगा राइट वेंट्रिकल में. नेक्स्ट स्टेप है, फ्रॉम राइट वेंट्रिकल अब ब्लड पहुंचेगा पल्मोनरी आर्टरी में, ठीक है, ये पल्मोनरी आर्टरी है, दिस वन इज द पल्मोनरी आर्टरी. इसके दो सेक्शन है, एक यहाँ इस डायरेक्शन में जा रहा है और यहाँ डायग्राम में एक इस डायरेक्शन में जा रहा है, तो इन दोनों ही आर्टरीज, ये कॉम्बिनेशन है एक राइट साइड और लेफ्ट साइड पल्मोनरी आर्टरी का, तो ये पल्मोनरी आर्टरी है, ठीक है. तो फर्स्ट राइट ओरिकल, देन राइट वेंट्रिकल, देन दिस पल्मोनरी आर्टरी. आर्टरी का एक मेजर रोल होता है कि वो प्योर ब्लड कैरी करती है, पर जब उसके आगे पल्मोनरी वर्ड आ जाएगा तो उसका फंक्शन रिवर्स हो जाएगा, मीनिंग आर्टरी कैरीज द प्योर ब्लड बट पल्मोनरी आर्टरी कैरीज द इम्प्योर ब्लड, और वी कैन से डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड. अब वो लंग्स में पहुंचा ब्लड, ऑक्सीजन उसको मिली, नाउ डी ऑक्सीजनेटेड इज कन्वर्टेड इन टू ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है. सो राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी, एंड फ्रॉम पल्मोनरी आर्टरीज इट रीचेज इन टू द लंग्स. सो दीज पल्मोनरी आर्टरी विच सेंड ब्लड इन टू लंग्स, ठीक है. तो अब लंग्स में ब्लड डी ऑक्सीजनेटेड से ऑक्सीजनेटेड हो गया, अब ब्लड प्योरीफाई हो गया, तो लंग्स से थ्रू दीज पल्मोनरी वेन, दीज आर द टू पल्मोनरी वेन्स, पल्मोनरी वेन्स, यहाँ पे भी सेम पॉइंट है, वेन्स अदरवाइज तो इम्प्योर ब्लड कैरी करती हैं, पर जब पल्मोनरी वर्ड लग जाता है देन इट कैरीज द प्योर ब्लड. सो फ्रॉम लंग्स इट कैरी द डी, इट कैरीज द ऑक्सीजनेटेड ब्लड. ऑक्सीजनेटेड मीन्स अब उसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट है, अब वो प्योर हो गया है. सो प्योर ब्लड इन पल्मोनरी वेन, वेन से इट रीचेज द लेफ्ट एट्रियम, ठीक है, लेफ्ट एट्रियम में प्योर ब्लड पहुंचा, देन इट इज पास इन टू लेफ्ट वेंट्रिकल. यहाँ पे भी वॉल्व होती हैं, यहाँ पे बाइकस्पिड वॉल्व्स आर प्रेजेंट, सेम रोल, इट प्रिवेंट्स द बैकवर्ड फ्लो ऑफ ब्लड. सो बाइकस्पिड वॉल्व यहाँ प्रेजेंट है, देन फ्रॉम लेफ्ट एट्रियम थ्रू दीज वॉल्व इट रीचेज द लेफ्ट वेंट्रिकल. फ्रॉम लेफ्ट वेंट्रिकल द ब्लड इज नाउ पासिस इन टू एओटा, ठीक है. सो विच पासिस द ब्लड टू डिफरेंट पार्ट ऑफ द बॉडी. एओटा जो है ये वाला आपका, ठीक है, सेक्शन, तो ये कलेक्ट करेगा फ्रॉम लेफ्ट वेंट्रिकल एंड पास द ब्लड इन टू डिफरेंट पार्ट ऑफ द बॉडी. अब यहाँ पे क्वेश्चन अराइज होता है कि वाई द सर्कुलेशन ऑफ ब्लड इज कॉल्ड डबल सर्कुलेशन इन केस ऑफ हार्ट, ठीक है. हार्ट में फोर चैम्बर्स हैं, 1, 2, 3, 4. अब ब्लड ट्रेवल कर रहा है ट्वाइस थ्रू द हार्ट इन वन कंप्लीट साइकिल. एक कंप्लीट साइकिल है, हार्ट में ब्लड आना और वहाँ से बाहर से कलेक्ट होकर दोबारा आना. फॉर एग्जाम्पल, फर्स्ट साइकिल में होल बॉडी से इम्प्योर ब्लड राइट ओरिकल में आ रहा है, तो दिस इज द फर्स्ट टाइम व्हेन इट एंटर्स द हार्ट, ठीक है. देन फ्रॉम राइट वेंट्रिकल ये लंग्स में गया, तो अब हार्ट से बाहर हो गया ब्लड, अब अगेन लंग से प्योरीफाई ब्लड पल्मोनरी वेन के थ्रू लेफ्ट एट्रियम में आ रहा है, मीनिंग सेकेंड टाइम ये हार्ट में आया. सो वी कैन से ब्लड ट्रेवल ट्वाइस थ्रू द हार्ट इन वन कंप्लीट साइकिल, देयरफॉर इट इज कॉल्ड डबल सर्कुलेशन, ठीक है. सो डबल सर्कुलेशन, होल बॉडी टू द हार्ट, होल बॉडी से हार्ट में आना एक टाइम, सेकेंड लंग से दोबारा हार्ट में आना. सो दीज आर द टू पार्ट्स ऑफ द डबल सर्कुलेशन. सो इसी में हम एक और टॉपिक डिस्कस करेंगे, ब्लड प्रेशर, ठीक है. ब्लड प्रेशर बीपी आप सभी ने सुना है, हाई बीपी लो बीपी टेंशन में बढ़ जाता है कम हो जाता है. सो व्हाट इज ब्लड प्रेशर? सो फोर्स दैट ब्लड एग्जर्ट अगेंस्ट द वॉल ऑफ वेसल, ठीक है. ये वॉल्स हैं हार्ट की, ठीक है, इस पर जो ब्लड प्रेशर एग्जर्ट करेगा वो ब्लड प्रेशर होता है.
अब इस पूरी प्रोसेस में, पंपिंग में, दो मेजर फंक्शन है जो हार्ट करता है. वन इज द कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन. फर्स्ट वन इज, वी कैन से, द रिलैक्सेशन. ठीक है, रिलैक्स होता है, एक्सपैंड जिसे हम कहते हैं, और कॉन्ट्रैक्ट होता है ब्लड, हार्ट. तो रिलैक्सेशन एंड कॉन्ट्रैक्शन. फॉर एग्जाम्पल, पूरी बॉडी से ब्लड कलेक्ट हुआ, कलेक्ट होके वो ऑरिकल में आएगा, तो ऑरिकल या एट्रियम अपनी रिलैक्स स्टेज में होगा. सो इट इज इन रिलैक्स स्टेज, एंड वी कैन से जो रिलैक्स स्टेज है उसे हम बोलेंगे डायास्टॉल. ठीक है, रिलैक्सेशन इज नोन एज द डायास्टॉल. सिमिलरली, जब लंग्स से लेफ्ट ऑरिकल में आया, तब भी अपनी रिलैक्स स्टेज में था हार्ट. सो इट इज द डायस्टॉल. और डायस्टॉल कब होगा? व्हेन हार्ट इज रिलैक्स. नाउ एज सुन एज ब्लड रीचेज द वेंट्रिकल, अब वेंट्रिकल में ब्लड को पास होना है पल्मोनरी आर्टरी में, अगेन वेंट्रिकल से पास होना है एओर्टा में, तो अब ऊपर की तरफ ब्लड को पुश करना है. तो यहाँ पे हार्ट की जो मसल्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाएंगी, विच इज नोन एज सिस्टॉल. कॉन्ट्रैक्शन इज नोन एज सिस्टॉल, एंड रिलैक्सेशन इज नोन एज डायस्टॉल. डायस्टॉल एंड सिस्टॉल. सो अगेन आई एम रिपीटिंग, ब्लड प्रेशर इज द फोर्स दैट ब्लड एग्जर्ट अगेंस्ट द वॉल ऑफ वेसल. अब ब्लड जब रिलैक्स स्टेज में आएगा तो यहाँ पे इतना प्रेशर एग्जर्ट नहीं करेगा. दिस रिलैक्सेशन ऑफ हार्ट मसल्स टू कलेक्ट ऑल द ब्लड फ्रॉम द लंग एंड फ्रॉम डिफरेंट बॉडी इज कॉल्ड एज अ डायस्टॉल. ठीक है, अब ये कॉन्ट्रैक्शन ऑफ हार्ट हो रहा है. अब ये वेंट्रिकल का पार्ट है, यहाँ आप देखेंगे यहाँ पे थिन वॉल्व है और यहाँ पे थिक वॉल्व है. दैट इज द रीजन जो वेंट्रिकल की वॉल्व हैं वो थिक वॉल्व हैं, इन ऑर्डर टू सो जो डायग्राम का ये सेक्शन है, ये थिक वॉल्व है वेंट्रिकल की. रीजन, ब्लड यहाँ हाई प्रेशर में पल्मोनरी आर्टरी में और वी कैन से एओर्टा में पुश हो रहा है. अब वो ब्लड बैकवर्ड फ्लो का भी प्रेशर होगा. ठीक है, अब दोनों ही प्रेशर एग्जर्ट होंगे, तो अगर ये थिन वॉल्व हुई तो ये बर्स्ट कर जाएगी. इन ऑर्डर टू, वी कैन से, उस प्रेशर को रिलीज करने के लिए, कि ज़्यादा प्रेशर हार्ट पे ना रहे, यहाँ पे थिक वॉल बनाई है ये वेंट्रिकल की, ये जो पोर्शन है, दिस इज अ थिक इन कंपैरिजन टू द अबव पोर्शन. ठीक है, तो डायग्राम में भी जब आप बनाएंगे तब ये ध्यान रखना है कि नीचे का पोर्शन जो आपना बनाना है वो थोड़ा थिक वॉल्व बनानी है. सो वेंट्रिकल्स की थिक वॉल्व है, इन ऑर्डर टू दैट रिलीज दैट प्रेशर विच ब्लड एग्जर्ट. सो सिस्टॉल इज कॉन्ट्रैक्शन ऑफ दिस वेंट्रिकल मसल्स, एंड इट लीड्स टू द हाई ब्लड प्रेशर. हाई ब्लड प्रेशर दैट इज 120 mmHg, जिसे हम, एंड डायस्टॉल इज द रिलैक्सेशन ऑफ दीज एट्रियम मसल्स, एंड प्रेशर जो होता है लो बीपी का, दैट इज 80 mmHg. सो डायग्राम, सो अगेन वी आर डिस्कसिंग फ्रॉम होल बॉडी, दैट इज फ्रॉम यूजिंग वेनेकेवा. वेनेकेवा, इम्प्योर ब्लड इज कलेक्टेड इन टू राइट एट्रियम. राइट एट्रियम में यहाँ पे ब्लड आता है. ठीक है, देन इट मूव्स इन टू राइट वेंट्रिकल. ट्राइकस्पिड वॉल्व बैकवर्ड फ्लो को रोकते हैं. ये थिक वॉल्व हैं ताकि अब जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करे तो वो प्रेशर को यहाँ पे रिलीज कर पाए. ठीक है, देन इट इज पास्ड इन टू दिस पल्मोनरी आर्टरी. इम्प्योर ब्लड है ये सारा, वी कैन से डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड, जितना आप ब्लू सेक्शन देख रहे हैं. ठीक है, देन इट इज पास्ड इन टू लंग्स. लंग्स में ब्लड प्योरीफाई होगा, देन इट रीचेज द थ्रू पल्मोनरी वेन. यहाँ पे ये पल्मोनरी वेन है, दिस वन इज पल्मोनरी आर्टरी. इट रीचेज द लेफ्ट एट्रियम. फ्रॉम लेफ्ट एट्रियम इट वेंट्स इन टू लेफ्ट वेंट्रिकल. यहाँ पे भी वॉल्व हैं जो इसके बैकवर्ड फ्लो को रोकती हैं. अगेन यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट करेगा वेंट्रिकल पार्ट, एंड इट मूव्स इन टू एओर्टा. एओर्टा से ब्लड होल बॉडी में पहुँचेगा, ऑक्सीजनेटेड ब्लड. ठीक है,
So it involves two type of circulation, pulmonary circulation, which involves movement of blood from heart to lungs and then to again from lungs to heart. ठीक है, तो इतना section, ये वाला interior वाला section, from heart to lungs and then from lungs to heart is known as the pulmonary circulation. And then the systematic circulation is from heart to rest of the body and from rest of the body to heart. ठीक है, so pulmonary from heart to lungs and then again back to heart, this is a pulmonary circulation part. Pulmonary circulation part, जिसमें pulmonary vein और pulmonary artery and vein involved है. ठीक है, pulmonary circulation, pulmonary circulation. Now next one is a systematic circulation, meaning movement of blood from heart to body and from body again to heart. ठीक है, that is from heart to body, rest of the body, and from the body it is collected back to the heart. This involve in the systematic circulation. So आप दोनों ही डायग्राम की प्रैक्टिस करेंगे, फ्लो चार्ट बना के प्रैक्टिस करेंगे. एक और क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि क्यों राइट साइड और लेफ्ट साइड में कंप्लीट सेपरेशन है. ठीक है, यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ ये ब्लू ब्लड और रेड ब्लड कंप्लीटली सेपरेटेड है. सो रीजन है, ब्लू ब्लड इज द डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड. ठीक है, अगर हम इसको सेपरेट नहीं करेंगे तो ये दोनों ही ब्लड मिक्स हो जाएंगे, डी ऑक्सीजनेटेड एज वेल एज द ऑक्सीजनेटेड ब्लड मिक्स हो जाएगा. सो सच सेपरेशन अलाउज अ हाईली एफिशिएंट सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन टू द बॉडी. अगर ये सेपरेशन नहीं हुआ, इंटरमिक्स ब्लड हो गया, तो कम सप्लाई होगी ऑक्सीजनेटेड ब्लड की बॉडी में. बट अगर कंप्लीट सेपरेशन है, सो इट कैन ईजिली सप्लाई रिच अमाउंट ऑफ ब्लड टू द अदर सेक्शन ऑफ द बॉडी. ठीक है, एंड इट इज यूजफुल इन एनिमल्स दैट हैव हाई एनर्जी नीड्स सच एज बर्ड्स, मैमल्स, विच कॉन्स्टेंटली यूज एनर्जी टू मेंटेन देयर बॉडी टेम्परेचर.